नमस्कार, मैं नेहा और आप देख रहे हैं एसके लाइव, आपका समय आपकी खबर। अब बढ़ते हैं खबरों में विस्तार से। दिस न्यूज इज ब्रॉट टू यू बाय हम किसी भी प्रकार की रियल एस्टेट सेवाओं के लिए उपलब्ध है। संपर्क करें न्यूज रियल्टर। शादी हो या कोई फंक्शन, याद रखिए एक ही नाम, सुमानी डिजीविजन एंड प्रोडक्शन। जलपाईगुड़ी जिला के लोगों के लिए है अच्छी खबर। स्वतंत्रता दिवस के पहले ही 75वें साल पर रेल मंत्रालय ने जलपाईगुड़ी जिले के लोगों के लिए एक बड़ा उपहार दिया है। न्यू जलपाईगुड़ी से सियालदा जाने वाली दार्जिलिंग मेल अब हल्दीबाड़ी से छूटेगी। हल्दीबाड़ी के बाद जलपाईगुड़ी में दार्जिलिंग मेल का स्टॉपेज होगा और उसके बाद दार्जिलिंग मेल अपने तय समय पर न्यू जलपाईगुड़ी स्टेशन से सियालदा के लिए छूटेगी। काफी दिनों से जलपाईगुड़ी के लोगों की मांग थी कि दार्जिलिंग मेल को हल्दीबाड़ी से जोड़ा जाए। इसी के साथ ही जलपाईगुड़ी के सांसद डॉक्टर जयंत रॉय ने आज इस बात की आधिकारिक जानकारी दी। সেটা হলো দার্জিলিং মেল হলদিবাড়ি থেকে আবার চালু হলো এবং আগে যে স্লিপ কোচ ওই দুটো তিনটে কোচ না, এখন পুরো দার্জিলিং মেলটা হলদিবাড়ি থেকে ছাড়বে। এটা আমাদের কাছে সত্যি খুব আনন্দের খবর। হলদিবাড়ি থেকে শুরু করে এটা জলপাইগুড়িতে দাঁড়াবে এবং জলপাইগুড়ির পরে এটা এনজেপিতে দাঁড়াবে। জলপাইগুড়িতে হলদিবাড়িতে এটা যেটা যাওয়ার সময় সেটা 6টার দিকে ছাড়বে। আমি সমস্ত কিছু দিয়ে দিয়েছি, আমার কাছে কাগজ আছে, সেগুলো আপনাদের কাছে প্রোভাইড করব, আপনার সময়ে জেনে যাবেন। আর জলপাইগুড়িতে এই 6:20 নাগাদ পৌঁছবে। আর এটা দার্জিলিং মেল 8টা থেকে যেরকমভাবে শিলিগুড়ি থেকে এনজেপি থেকে ছাড়ে ঠিক সেরকমভাবেই ছাড়বে। ব্যাপারটা হলো যে এটা এতদিন লাগলো কেন, এরকম একটা ব্যাপার। অনেকেই বলছিল যে বন্ধ হয়ে গেল। আসলে ব্যাপারটা হচ্ছে যে স্লিপ কোচ, এখন স্লিপ কোচের প্রভিশনটাই উঠে গেছে, অর্থাৎ এখন যে ট্রেনগুলো হচ্ছে। सिलीगुड़ी नगर निगम के पहल पर आज के दिन को भारत छोड़ो आंदोलन दिवस के रूप में मनाया गया। गौरतलब है कि 8 अगस्त 1942 को महात्मा गांधी ने ग्वालियर के टैंक रोड पर भारत से अंग्रेजों को निष्कासन की मांग करते हुए भारत को आज़ाद कराने के उद्देश्य से उन्होंने पंच से हजारों भारतीयों के साथ ब्रिटिश के खिलाफ दहाड़ लगाई थी। इस मौके पर आज सिलीगुड़ी नगर निगम के द्वारा एक दिवस का आयोजन किया गया, जहां पर सिलीगुड़ी नगर निगम के डिप्टी मेयर रंजन सरकार, मेयर गौतम देव, बोरो चेयरमैन सह अन्य गणमान्य लोग उपस्थित थे। आज के भारत छाड़ो आंदोलन और स्वाधीनता 75 बचर पूर्ति, हमारे देश भारतवर्ष कांक्षित स्वाधीनतार जे लक्ष्य निये हजार हजार मानुष शहीद हुए এবং বাংলা এবং পাঞ্জাব এই আন্দোলনে সবচেয়ে আগে নেতৃত্ব দিয়েছেন। আমাদের এই জায়গাটা 42 ভারত ছাড়ো আন্দোলনের একটা পুণ্যতীর্থ। এখানে ইংরেজ ভারত ছাড়ো আন্দোলন হয়েছিল, গুলি চালানো হয়েছিল এবং শিবমঙ্গল সিং ওনাদের নেতৃত্বে এখানে আন্দোলন হয়েছিল, একজন মারাও গেছিলেন। এখানে শহীদ স্মৃতির স্তম্ভ তৈরি হয়েছে, কিন্তু সেটা বিস্তৃতির অতলে চলে যাচ্ছিল। আমরা এই জায়গাটা এবং পাশে থানার সাথে কথা বলে আরেকটু জায়গাটাকে পেছন দিকে বাড়িয়ে নিয়ে খুব সুন্দর করে এখানে তৈরি করতে চাই। এর ইতিহাসটাকে আমরা ডিজিটালি দেখাবো, যাতে আগামী প্রজন্ম তাদের এর থেকে সমৃদ্ধ হতে পারে। এখানে পটারিসরা বসে, তাদের আমরা ডিআইফান মার্কেট বা এর আশেপাশে একটা ছোট্ট শেড করে সুন্দর করে তাদেরও আমরা পুনর্বাসনের ব্যবস্থা করব। आज़ादी के अमृत महोत्सव के लिए डाकघर में बेचा जा रहा है राष्ट्रीय ध्वज। पूरे देश में आज़ादी का अमृत महोत्सव बड़े धूमधाम से मनाया जा रहा है, लेकिन इस बार केंद्र सरकार ने इस नए प्रोजेक्ट में पेश की है। इस बार राष्ट्रीय ध्वज न केवल दुकानों में बल्कि डाकघरों में भी उपलब्ध होगा। देश के नागरिकों को ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों माध्यम से राष्ट्रीय ध्वज मिलेगा और इस झंडे से लोग अपने अपने घर में लगाएंगे। ऑनलाइन पहुंचाया जाएगा और इसके लिए कोई भी अतिरिक्त पैसा नहीं लिया जाएगा। आज़ादी का अमृत महोत्सव प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की एक उपन्यास कार्यक्रम है। এমনি তো জনসাধারণের সাথে বাড়ি বাড়ি গিয়ে আমরা সবসময় আমরা পরিচিত। এছাড়াও ধরুন আমাদের মেলামেশাটা শুধুমাত্র চিঠি অথবা আধার কার্ড, বিভিন্ন ধরুন
ট্রানজ্যাকশনের মাধ্যমে হচ্ছে। তো কেন্দ্রীয় সরকারের এই অভিনব যে উদ্যোগ, যার জন্য আমরা মানুষের কাছে আরও বেশি করে ধরুন পরিচিত হয়ে উঠব এবং হয়তো এতে করে আমাদের জাতীয়তাবাদী বা ধরুন যে দেশাত্মবোধক যে একটা ভাব, সেটাও কোথাও না কোথাও বেড়ে যাবে। বাড়িতে ভাই না, অ্যাকচুয়ালি ব্যাপারটা হচ্ছে ধরুন আমাদের শিলিগুড়িতে চিঠির পরিমাণ খুব বেশি, অন্যান্য জায়গায় আমি জানি না, ধরুন গ্রামের সাইডে তো ধরুন হয়তো কমে গিয়েছে, কিন্তু আমাদের এখানে বরাবরই চাপ প্রচণ্ড বেশি। এবং সেখানে ধরুন এটা একটা ধরতে পারেন অন্যরকম একটা উদ্যোগ, তো নর্মাল যে কাজগুলো হয়। বড়ি মাত্রা মে সাগন কি লকড়ি বরামদ, জলমার্গ সে হো রহি তস্করি, वन विभाग द्वारा नदी से की जा रही अवैध लकड़ी की तस्करी का भंडाफोड़ किया गया है। अलीपुर द्वार के बक्सा बाग परियोजना के तहत कामाख्यागुड़ी मोबाइल रेंज के कर्मचारियों ने गुप्त सूत्रों से मिली जानकारी के आधार पर अभियान चलाकर अलीपुर द्वार जिले के रैदक दो नदी में देर रात अभियान चलाकर भारी मात्रा में सागौन की लकड़ी बरामद की है। वन विभाग ने पूरे मामले की जाँच शुरू कर दी है। कई दलों सहित तृणमूल ने नेता व कार्यकर्ता पार्टी छोड़कर भाजपा में शामिल हो गए हैं। जहां से एक तरफ हर भाजपा, वाम मोर्चा, कांग्रेस कार्यकर्ता दलों को छोड़कर तृणमूल में शामिल हो रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ मालदा के कोतवाली में तृणमूल सहित अन्य दलों के नेता व कार्यकर्ता तृणमूल कांग्रेस को छोड़कर भाजपा में शामिल हो गए हैं। सोमवार की शाम को तृणमूल कार्यकर्ता सहित अन्य दलों के नेता ने भाजपा का पार्टी झंडा थाम कर भाजपा में शामिल हो गए। आगे जो कैंडिडेट उदय हलदर योगदान कर টিকিটের দাবি দেখে বিজেপিতে যোগদান করল, কিন্তু তৃণমূলে থাকলে তৃণমূলের পার্টি শেষ কথা, নেতৃত্ব শেষ কথা, নেতৃত্ব যাকে টিকিট দিবে তাকেই মানতে হবে। কিন্তু বিজেপি তাদের ঝুড়ি নিয়ে ঘুরে বেড়াচ্ছে যে আসলেই টিকিট, সেটা তৃণমূল কংগ্রেসের হয় না। না, যারা যে কর্মীরা গেছে তারা বেশিরভাগই আমার সঙ্গে রাতেই যোগাযোগ করেছে, আজকে সকালেও এসেছিল বাড়ি। যে কর্মীরা যারা গেছে তাদেরকে আমরা আবার দলে ফিরিয়ে নেব, কিন্তু যে আমাদের দলের হয়ে দাঁড়িয়েছিল, ক্যান্ডিডেট হয়েছিল এবং দলের সাথে যে বিশ্বাসঘাতকতা করছে তাকে আমরা দলে ফিরিয়ে নেব না। কংগ্রেস নে নিকালি ভারত ছোড়ো আন্দোলন দিবস কে অবসর পর কেন্দ্র সরকার কে নীতিও কে বিরোধ মে रैली। कांग्रेस के पूर्व सांसद प्रदीप भट्टाचार्य ने भाजपा विरोधी एकता पर तृणमूल कांग्रेस के रुख पर टिप्पणी की। दार्जिलिंग जिला कांग्रेस ने मंगलवार को सिलीगुड़ी में भारत छोड़ो कार्यक्रम का आयोजन किया। कार्यक्रम में कांग्रेस अखिल भारतीय सचिव वीपी सिंह, पूर्व सांसद प्रदीप भट्टाचार्य, दार्जिलिंग जिला कांग्रेस अध्यक्ष शंकर मालाकार समेत अन्य मौजूद हुए। आज के इस पदयात्रा मूल रूप से भाजपा की विभाजनकारी राजनीति, लोकतंत्र पर हमले, खराब अर्थव्यवस्था, महंगाई और बेरोजगारी के विरोध में आयोजित की गई। इस दिन सिलीगुड़ी के थाना मोड़ से स्थित शहीद वेदी में श्रद्धांजलि अर्पित करने के बाद एक जुलूस हाशमी चौक से गुजरकर कोर्ट मोड़ पर स्थित गांधी प्रतिमा की तलहटी में जाकर समाप्त हुई। क्योंकि आपको राज करने का कोई अधिकार नहीं है। आज बेरोजगारी, गरीबी, युवाओं पर अत्याचार, किसानों की आत्महत्या, किसी भी समस्या का हल बीजेपी सरकार के पास नहीं है। इस महान अवसर पे जब देश के तमाम स्वतंत्रता संग्राम सेनानी, जैसे प्रदीप दा ने बताया, वहाँ पे लड़ाई लड़ते हुए शहीद हुए, बीजेपी का क्या रोल था उस ज़माने में, बीजेपी क्या इनकी जो पार्टी थी, उन लोगों ने अंग्रेज़ों का साथ दिया, भारत छोड़ो आंदोलन में उन लोगों ने हिस्सा नहीं लिया, ऐसी सरकार को, ऐसी पार्टी को राज करने का कोई अधिकार नहीं। दीर्घकाल धरे हमरा यूनिटी एंड डाइवर्सिटी এই সত্তাকেই মেনে চলছিলাম, এই ভাবনাকে নিয়ে ভারতবর্ষে একটা একতা সূত্র তৈরি হয়েছিল, যা বেশ কয়েক যুগ ধরে ভারতবর্ষের সংহতিকে রক্ষা করে স্বাধীন ভারতবর্ষকে আজকে আমরা 75 বছরে উপনীত করতে পেরেছি। কিন্তু আমাদের বড় দুর্ভাগ্যের বর্তমান যে বিজেপির সরকার এবং ভারতের যিনি প্রধানমন্ত্রী, তাদের মধ্যে একটা অদ্ভুত রকমের মানসিকতা কাজ করছে। সেই মানসিকতাটা কি, ভারতবর্ষে অভ্যন্তরে যে ইউনিটি অ্যান্ড ডাইভার্সিটি তাকে ভেঙে দেওয়া, ইউনিটি শব্দটাকে উড়িয়ে দেওয়া,
ভারতবর্ষকে খণ্ড বিখণ্ডিত করার একটা গোপন চিন্তা ভাবনা কেমন যেন কাজ করছে। তারই বিরুদ্ধে রাহুল গান্ধী, সোনিয়া গান্ধী, যিনি 100 দিন কে কার্য মে হুয়ে ভ্রষ্টাচার কি যাঁচ করনে পৌঁছে কেন্দ্রীয় যাঁচ দল। केंद्रीय जांच दल ने 100 दिन कार्य में हुए भ्रष्टाचार की जांच शुरू कर दी है। 3 सदस्यीय केंद्र प्रतिनिधि मंडल मंगलवार को उत्तर दिनाजपुर के इस्लामपुर प्रखंड MGNIEGF परियोजना के कार्यों का निरीक्षण करने पहुंचा। सूत्रों के अनुसार प्रतिनिधि मंडल जिले के विभिन्न प्रखंडों की ग्राम पंचायतों में जाएगा। आज जांचकर्ता इस्लामपुर प्रखंड के गैसल की एक ग्राम पंचायत पहुंचे। इस जांच में इस्लामपुर के वीडियो समेत जिले के आला अधिकारी गण भी शामिल थे। लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक, कहीं जाइएगा मत, बने रहिए हमारे साथ। गुड शेफर्ड सेवियर्स डू रेगुलर एंड डिस्टेंस कोर्सेस BAMA, BCOM, MCOM, BCA, MCA, BEd, BPed, MEd, LLB, नर्सिंग, फार्मेसी, पैरामेडिकल कोर्सेस। गुड शेफर्ड सिंस 1996 ऑपोजिट मार्गरेट स्कूल नियर नेचर केयर हॉस्पिटल प्रधान नगर सिलीगुड़ी। फॉर कॉन्टैक्ट कॉल 9932098092। श्री गणेशाय नमः। श्री बालाजी ज्योतिष केन्द्र जस्तै समस्या होस् काम बन्नै सक्दैन भने त्यसको ग्यारेन्टी सित समाधान गरिनेछ। प्रेम प्रीति गोप्य शत्रु व्यवसायमा समस्या, दोकान ठिकसित चल्न सक्दैन, घरेलु समस्या, धन सम्पत्तिको नोक्सानी, कोर्ट केस, व्यवसाय नचल्नु, पशुधनको बर्बादी, पढाइमा मन नलाग्नु, विवाहमा ढिलाइ इत्यादि, यी सम्पूर्ण समस्याको लागि पण्डित तुषार शर्मा गोल्ड मेडलिस्टले निशुल्क जोखाना हेर्नुहुनेछ। यसैले उहाँसित शीघ्र सम्पर्क गर्नुहोस्। नम्बर 6375847663। कालेबुङको लामाडाँडामा अवस्थित लामाडाँडा होमस्टे सिलगढीबाट मात्र 2.5 घण्टाको दूरीमा छ। मनोरम प्राकृतिक दृश्यसँगै रमाउन अनि सहरी व्यस्तताबाट केही दिन राहत पाउन यो उत्तम ठाउँ हो। यहाँबाट तपाईँले कञ्चनजङ्घाको दृश्य साथै सुन्दर सूर्योदय पनि देख्न सक्नुहुनेछ। होमस्टेको अतिथि सत्कारले तपाईँलाई आफ्नै घर जस्तो महसुस गराउनेछ। आफ्नो परिवारको साथमा छुट्टी बिताउनलाई एकमात्र लामाडाँडा होमस्टे। सम्पर्क नम्बर 9547151001। महावीर इलेक्ट्रिकल्स 50 से अधिक वर्षों के अनुभव और सद्भावना के साथ सिलीगुड़ी का लीडिंग इलेक्ट्रिकल्स की दुकान, जहां हेवल्स गोल्ड मेडल, आरआर कैबेल्स, क्रेबट्री, लेग्रेंड, बजाज और कई अन्य कंपनियों के डिस्ट्रीब्यूटर्स और होलसेल व्यापारी हैं। ग्राहकों की संतुष्टि, शीघ्र सेवा, कम्पेटिटिव प्राइसिंग, क्वालिटी प्रोडक्ट्स और सर्वोत्तम गुणवत्ता वाले उत्पाद हमारी कंपनी की मुख्य खासियत है। अधिक जानने के लिए हमें अभी कॉल करें। महावीर इलेक्ट्रिकल्स, सेवक रोड, सिलीगुड़ी, 9932018834। सिलीगुड़ी में घर की तलाश है? ऐसा घर ढूंढना बहुत महत्वपूर्ण है जो न केवल हमारी उम्मीदों को पूरा करे बल्कि बजट में भी हो। सिलीगुड़ी और उसके आसपास बंगलो, फ्लैट या घर लेने की सोच रहे हैं तो हमें अपनी आवश्यकता के बारे में बताएं। हम आपको आपकी आवश्यकता और बजट के अनुसार घर ढूंढने में आपकी मदद करते हैं। होम लोन में भी हम आपकी मदद करते हैं। हम किसी भी प्रकार की रियल एस्टेट सेवाओं के लिए उपलब्ध हैं। संपर्क करें न्यू एज रियल्टर 8760-830-848-58। Are you dreaming to wake up under the calming Turkish skies? Make it a reality and bring home the Turkish collection from Royal Oak. Just a click away. International furniture, unbeatable price. Visit a Royal Oak store today. 50 से 70% कम कीमतों पर ऑर्किड बिल्डिंग ऑपोजिट वेघा सर्कल 2.5 माइल सेवक रोड सिलीगुड़ी। Are you dreaming to begin your Italian adventure? Make it a reality and bring home the Italian collection from Royal Oak. Just a click away. International furniture, unbeatable price. Visit a Royal Oak store today. 50 से 70% कम कीमतों पर ऑर्किड बिल्डिंग ऑपोजिट वेघा सर्कल 2.5 माइल सेवक रोड सिलीगुड़ी। This is the membrane door made with a block board, 2000 rupees for a general door size per piece. This is a WPC flooring. We have the laminated wooden flooring, AC 4 grade, AC 5 grade available with us. The PVC flooring, this is one day work for one room. These are the wooden laminate flooring,
स्टार्टिंग रेंज इज 65 रुपीज पर स्क्वायर फुट। 7 कॉन्सेप्ट प्रणामी मंदिर रोड 9434040400। शादी हो या कोई फंक्शन, याद रखिए एक ही नाम, सुमानी डिजीविजन एंड प्रोडक्शन। हम प्री वेडिंग शूट, वेडिंग फोटोग्राफी, कमर्शियल पोर्ट्रेट फोटोग्राफी, बर्थडे शूट, रिंग सेरेमनी, कॉर्पोरेट और कमर्शियल शूट और प्रोडक्ट शूट करते हैं। भारत में शादियों को बहुत धूमधाम और भव्यता के साथ मनाया जाता है और हम उन पलों को कैमरे में कैद करके इसे एक विशेष कहानी में बदल देते हैं। वी आर इन फोटोग्राफी सिंस 1966। सुमानी डिजीविजन एंड प्रोडक्शन, सिलीगुड़ी 9434023813। गोदरेज इंटीरियर घरेलू और कार्यालय दोनों क्षेत्रों में भारत का प्रीमियम फर्नीचर ब्रांड है, जो डिजाइन, निर्माण और स्थिरता के लिए एक जाना माना नाम। फर्नीचर श्रेणी में देश की सबसे बड़ी इन हाउस डिजाइन टीम। आपकी सेहत का ख्याल रखते हुए हम आपका जीवन भर साथ निभाते हैं, क्योंकि हम हैं ग्रीन गार्ड सर्टिफाइड, एर्गोनॉमिक और बहुत टिकाऊ। अनुभव करने के लिए स्टोर में पधारें। SN इंटीरियर्स गोदरेज शोरूम, प्लेनेट मॉल, सेवोक रोड, सिलीगुड़ी। एडमिशंस ओपन। सिक्किम प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी, ए लीडिंग यूनिवर्सिटी फॉर हायर एजुकेशन इन गैंगटॉक सिक्किम। Reshaping education system through innovative teaching methods. Offering various courses in collaboration with iNurture Education Solutions, Bangalore. Contact number 8327272525. 8327272929. कभी डिजाइन नहीं होती है तो हमारे पास ऑप्शंस रहते हैं सिर्फ ग्लास फिल्म लगाने के। ग्लास फिल्म लगाने के बाद जनरल फ्लोट ग्लास पर क्रैक्स आते भी है तो शैटर नहीं करता ग्लास। इवन ग्लास फिल्म लगाने से एक और फायदा होता है कि आपको इंसुलेशन मिलता है। इसमें फ्लावर डेकोरेशन वाली फिल्म भी आती है। योर फोटोग्राफ्स कैन आल्सो बी प्रिंटेड। वी हैव ओपेक फिल्म्स आल्सो, वी हैव डेकोरेटिव फिल्म्स आल्सो एंड वी हैव दिस टाइप ऑफ ट्रांसपेरेंट फिल्म्स आल्सो। ब्रेक के बाद तमाम खबरें विस्तार। जलपाईगुड़ी में नदी से हो रही अवैध रेत तस्करी, BLRO गाड़ी रोक। अवैध तरीके से जलपाईगुड़ी में नदी से रेत तस्करी की जा रही है। जलपाईगुड़ी सदर के BLRO तुहिन विश्वास ने नेतृत्व में BLRO की टीम गोपन सूत्रों से मिली जानकारी के आधार पर मंगलवार की सुबह यमुना नदी के किनारे सरदारपारा क्षेत्र के पास जलपाईगुड़ी सदर प्रखंड के कनपाकरी सादर इलाके पहुंची। जब वे वहां गए तो उन्होंने देखा कि ट्रैक्टर से नदी में अवैध रूप से रेत ले जाया जा रहा था। BLRO को देखते ही रेत माफिया नदी के बगल में स्थित चाय बगान के बचने के लिए भाग निकले। सदर BLRO तुहिन विश्वास ने बताया कि ट्रैक्टर को जब्त कर लिया गया है। साथ ही उन्होंने कहा कि इस तरह के ऑपरेशन लगातार जारी रहेंगे। गोपन सूत्र खबर पे कनपाकरी सरकार पड़ा BLRO সদরের টিম রেড করেছিল। সেখানে একটা গাড়ি পালিয়ে যাওয়ার সময় একটা গাড়ি ধরা পড়ে, কিন্তু ড্রাইভার পালিয়ে যায়, গাড়িটিকে রানিং অবস্থায় রেখে পালিয়ে যায়। পরে গাড়িটা পাল্টিকে পাশে চা বাগানে পড়ে যায়। গাড়ির নাম্বার আমরা সংগ্রহ করেছি এবং আইনানুগ ব্যবস্থা নেওয়া হবে। उदयन गुहा पहुंचे कूचबिहार तृणमूल कार्यकर्ताओं ने किया स्वागत। उत्तर बंगाल विकास मंत्री व कूचबिहार के विधायक उदयन गुहा कूचबिहार लौटे हैं। वह आज कोलकाता से पदातिक एक्सप्रेस से न्यू जलपाईगुड़ी स्टेशन पहुंचे। उनके स्वागत के लिए तृणमूल कांग्रेस के कार्यकर्ताओं और समर्थकों ने वहां माल्यार्पण कर उनका भव्य स्वागत किया। इस मौके पर तृणमूल कार्यकर्ताओं व समर्थकों की भीड़ उमड़ी।
न्यू कूचबिहार स्टेशन के बाहर एक मंच पर उनका स्वागत। कल शिलीगुड़ी जाबो, शिलीगुड़ी गिये सब परिस्थिति पर्यालोचना करबो, सेखाने अफिसारेरा आछेन, आधिकारिकदेर साथे कथाबार्ता बोले आगामी दिने कोथाय कोथाय आमादेर घाटती आछे सेई घाटतीगुलो पूरण करबार जन्य जा जा करा दरकार सेटा करबो। ওদের তো কিছু বলার নেই, সেই জন্য বঞ্চিত করছে। 2011 সাল থেকে আজকে 2022 সাল পর্যন্ত উত্তরবঙ্গের জন্য মমতা বন্দ্যোপাধ্যায় কি করেছেন সেটা যদি বাড়িতে একবার নাতি বা ছেলে পেলের কাছ থেকে স্লেট পেন্সিল নিয়ে বসে হিসেবটা করে তাহলে পরে বুঝতে পারবে যে কি ছিল আর কি হয়েছে। উত্তরবঙ্গ উন্নয়ন দপ্তরের বেশ কিছু কাজ গতি হারিয়েছে, 8-10টা কাজ ওটা দেখতে হবে। কেন খানিকটা করোনার ব্যাপার ছিল, আর্থিক কিছু সমস্যা সারা দেশে আছে, আমাদের রাজ্যেও আছে, সব কিছু বিবেচনা করে কোন কাজগুলোকে প্রায়োরিটি দিতে হবে সেটা নিয়ে আমি চিন্তা। এই দপ্তর 5 বছর রবীন্দ্রনাথ ঘোষ সামলেছে, তার সাথে কি কোনো রকম পরামর্শ নিশ্চয় করবো, কেন করবো না। রবীন্দ্রনাথ ঘোষ, গৌতম দেব এরা আগে মন্ত্রী ছিলেন, এদের অভিজ্ঞতা আছে, তাদের অভিজ্ঞতা শেয়ার করতে হবে। जुलूस और आदिवासी भाषा में रविंद्र संगीत के गायन के माध्यम से मनाया गया विश्व आदिवासी दिवस। विश्व आदिवासी दिवस के अवसर पर आज सिलीगुड़ी, जलपाईगुड़ी सब विभिन्न जगहों के साथ साथ नक्सलबाड़ी में भी जुलूस और आदिवासी भाषा में संगीत कार्यक्रम किया गया। नक्सलबाड़ी रतखोला फुटबॉल अकादमी की पहल पर नक्सलबाड़ी थाना से रतखोला तक रंगारंग जुलूस के साथ आदिवासी दिवस मनाया गया। इस मौके पर उप जिला परिषद के अध्यक्ष अरुण घोष, फुटबॉल एकेडमी के संस्थापक विद्युत दास जुलूस में भी शामिल हुए। आदिवासी दिवस पालन हलो कि बोलें, आज के विश्व आदिवासी दिवस 9 अगस्त आज के रतखोला फुटबॉल एकेडमी पक्ष के आदिवासी दिवस पालन करा हच्छे। थाना मोड़ थेके बेरोय आमरा रतखोला मोड़ अब्दि जाब एबं एखाने रवींद्र संगीतेर माध्यमे आदिवासी आमरा प्रथम प्रोग्रामटा आमि एखाने बास स्टैंडे करलाम। प्रथमे आदिवासी पागला हवा बादल दिने एकटा गान करलो, तारपरे आदिवासी भाषाते एक रवींद्रसंगीत करार एरा चेष्टा करलें। एखाने जारा एसेछेन विजयनगर थेके एसेछेन, एदेर अनेक प्रतिदिन अनेक परिश्रम करे रवींद्रसंगीत शिखेछेन एबं आजके आर ई रैलीर माध्यमे एरा हेटे जाच्छे। आदिवासी समाजके धन्यवाद जानाबो एबं आदिवासी समाज जाते आगामी दिने एगिये जाए। মমতা ব্যানার্জি সবসময় তো আদিবাসী সমাজের জন্য ভাবে, যেরকম আদিবাসী কালচারটা উঠে যাচ্ছিল, তাদের ভাতার মাধ্যমে আদিবাসী যে লোকসঙ্গীত সেটা উঠে যাচ্ছিল, তাদের রাখার চেষ্টা করেছে মমতা ব্যানার্জি। আরও হচ্ছে, আরও কিছু চেষ্টা হচ্ছে। আদিবাসীদের বিরসা মুন্ডা রয়েছে, আদিবাসীদের গর্ব, আমরা চেষ্টা করি বিরসা মুন্ডা বানাবো। প্রতিটা পাড়ায় যদি বিরসা মুন্ডা প্রোগ্রাম বানানো যায়, আজকে যেরকম আদিবাসী প্রোগ্রাম বানানো হয়েছে। টোটো আর নিজি বাস কি টক্কর মে এক কি মত, 3 ঘায়ল। टोटो और एक निजी बस की टक्कर में एक की मौत हो गई जबकि 3 गंभीर रूप से घायल हुए हैं। घटना मंगलवार की सुबह उत्तर दिनाजपुर जिले के चाकुलिया थाना क्षेत्र के कांकी राष्ट्रीय राजमार्ग 31 की है। मृत व्यक्ति की पहचान सद्दाम हुसैन के रूप में हुई है। वह चाकुलिया थाने के बलांचा इलाके का रहने वाला है। पुलिस घटना की जाँच कर रही है। हमारे ग्राम बलांचा थे दो जन एवं गोदासोल थे डांगीपाड़ा थे एक जन करे দুজন এসেছিলো কানকি সবজি মার্কেটে সবজি নিতে। সেই সবজি মার্কেটের আশেপাশে হাইওয়ে একটা স্টেট বাস এসে ধাক্কা মেরে টোটোটাকে উল্টে দেয় আর একজন চাকার নিচে, 3 জন ছিটকে সাইডে পড়ে যায়। যে একজন ছিটকে ইয়ের পড়েছিল, চাকার তলে পড়েছিল, সে সঙ্গে সঙ্গে মারা যায়। সাদ্দাম হোসেন মোট 4 জন ছিল। পুলিশে বাসটাকে ধরেছে। এখন আপনারা কি দাবি? আমরা এখন সুবিচার চাই প্রশাসনের কাছে, এটাই আবেদন প্রশাসনের কাছে। আমার নাম হচ্ছে ফাইজউদ্দিন বাড়ি বালাঞ্চা। ঘটনাটা ঘটেছে আপনার এই যে ন্যাশনাল হাইওয়ে যে আছে কানকি, এখানে ওরা এসেছিলো এবং এখানে এসে বাসটা স্টেট বাস তাদেরকে ধাক্কা মারে। ধাক্কা মেরে 3 জন আহত হয়ে যায়, মানে 3 জন খুব সিরিয়াস আছে এবং একজনের সঙ্গে সঙ্গে চাক্কার তলে পড়ে সে মারা যায়। এবং যে মারা যায় সে এখন কানকি ফাঁড়িতে উপস্থিত এবং প্রশাসনের কাছে আমরা চাইছি যেন তাদের সুবিচার হয় এবং তারা যা তাদের যে ফ্যাসিলিটি তারা যেন পায় এবং তাদের পরিবারের উপরে যেন সুবিচার হয়। তারা যেন মারা গেছে, ও জন মজুরি করতো, গরিব, অতি গরিব, কিছুই নাই, জি না, জায়গা জমি নাই, বসত বাড়িটাও
সামান্য অল্পটুক দুই শতক। আর তার বিয়ে মাত্র এই কয়েকদিন হলো, ছেলেটা মারা গেল। আচ্ছা, তো মানে যারা আরো তিনজন যে আহত। गंगा नदी बांध टूटने के कारण कई इलाके डूबे, सबीना यास्मी ने जाहिर किया गुस्सा। मालदा के मानिक चक के नारायणपुर क्षेत्र में एक प्राथमिक विद्यालय गंगा नदी बांध टूटने के कारण धीरे धीरे डूब गया है। वैष्णो नगर विधानसभा क्षेत्र के एक हाई स्कूल का भी यही हाल है। गंगा नदी का कटाव एक राष्ट्रीय समस्या बन गई है। राज्य के सिंचाई विभाग की राज्य मंत्री सबीना यास्मीन ने कहा कि इतने बड़े मुद्दे पर केंद्र सरकार चुप क्यों बैठी है। साथ ही उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री ममता बनर्जी गंगा के कटाव को यथासंभव रोकने के लिए सभी आवश्यक उपाय कर रही हैं, लेकिन गंगा का क्षणन एक राष्ट्रीय समस्या है। केंद्र के अधीन एक निकाय फरक्का बैरस प्राधिकरण आलस्य से बैठा है। उनकी नजरों के सामने मालदा के मानिक चौक और कालियाचक तीन प्रखंड में भीषण गंगा नदी का टूटना जारी है। নতুন দায়িত্ব রয়েছে, আশা করছি উনি উদ্যমের সঙ্গে কাজ করবেন। ওনাকে জানাবো, আমরা দিদিকে জানাবো যে চিঠি করবেন, দিদি করবেন। আপনারা সকলেই জানেন যে যখন সৌমেন মহাপাত্র উনি মাননীয় মন্ত্রী ছিলেন এই ডিপার্টমেন্টের, ওনার নেতৃত্বে একটা টিম আমাদের সেন্ট্রাল গভর্নমেন্টে গেছিল, কিন্তু এখনো পর্যন্ত আমাদের কোনো সুরাহা হয়। स्कूल से दो विकलांग नाबालिग छात्रों के रहस्यमय तरीके से गायब होने से मची सनसनी। ओल्ड मालदा थाना क्षेत्र के चौरंगी मोर इलाके में विकलांगों के लिए एक स्कूल से दो नाबालिग छात्रों के रहस्यमय तरीके से गायब होने से सनसनी फैल गई है। पुलिस ने सोमवार की रात इंग्लिश बाजार थाना क्षेत्र के जादूपुर इलाके से एक नाबालिग छात्र को बरामद किया। पुलिस ने एक अन्य छात्र को भी ढूंढना शुरू कर दिया है। इस मामले को लेकर पूरे इलाके में हड़कंप मचा हुआ है। কবে থেকে পাওয়া যাচ্ছে না কিছু বললো? মানে কবে থেকে? দুপুর থেকেই। কটা বাচ্চা? স্কুলে তো সিসি ক্যামেরা রয়েছে, সিসি ক্যামেরা কিছু দেখতে পেয়েছেন? পুলিশ এসেছিলেন জানার পর যে আমাদের ছেলে দুজন চলে গেছে, তো পুলিশ এসে যা তদন্ত করার করেছেন, হেডমাস্টার মশাই কথা বলে গেছেন। যখন ঘটনা ঘটেছিল আমাদের সিসিটিভি ক্যামেরা থেকে উনি রেকর্ড নিয়েছেন, আর আমাদের টিফিন টাইম ছিল তখন। টিফিন বেলা? হ্যাঁ। কি হয়েছিল ঘটনাটা, কত বছরের বাচ্চা বা কিভাবে একটু বলুন? কত বছরের বাচ্চা? ওনাদের মানে অ্যাজ পার অ্যাডমিশন রেজিস্টার ওদের বয়স হচ্ছে একজনের 16+ আর একজনের। ও বাচ্চা রেখে গেছিলাম 3 দিন হলো, আবার আমি রাত্রে ফোন করলাম, বাচ্চা কথা বললো আমার সঙ্গে, কথা বললো ভালো আছি বেটা, কিছু ভালোই আছি, কি খাওয়া দাওয়া করেছি বেটা? মিড ডে মিল খাওয়া করেছি, আর দুপুরে আমি মাংস ভাত খেয়েছি মা। বললাম কি তাহলে তোর দাদা তো যেতে চাইছে, তো কালকে হয়তো যেতে পারি রাখতে, তো আমার জামা কাপড় নাই ছেলেটার, এখানে থাকলে তো ভালো ভালো জামা কাপড় লাগবে, আমি গরিব মানুষ কিনা দিতে পারছি না, তুমি তাহলে আজকে যাওয়া হলো না, কালকে যাব। দিয়া বলছে আজকে বেলা 1টার সময় হেডমাস্টার আমাকে ফোন করে বলছে, আমার যাকে বলেছে আমাকে বলেনি, আমার মোবাইলে কোনো পয়সা নাই, আমি গরিব মানুষ। मोहर्रम के खेल में उत्साह देखने को मिल रहा है। सिलीगुड़ी से लेकर के पूरे राज्य भर में पूरे विभिन्न जगहों पर यही उत्साह की तस्वीरें देखने को मिल रही है। मंगलवार को मोहर्रम त्यौहार के अवसर पर मुसलमानों में खुशी का उत्साह देखा गया। सोमवार की रात जलपाईगुड़ी शहर के विभिन्न इलाकों में लाठी ढोलक से मोहर्रम के लिए तैयारियाँ देखी गई। हालांकि टीमों की संख्या पहले की तुलना में हर बार कम देखने को मिली, लेकिन मोहर्रम स्टिक खेलों में भाग लेने वाली चंद टीम के पीछे बड़ों में योगदान दिखे। মহরমে বাজনা বাজান, কেমন লাগে আপনার এই যে বাজনা? আচ্ছা, এখন না বাজালে এরা খেলতে পারবে না, আর ঢাক বাজানো আছে, ওনা হলে আরতি হয় না আপনাদের, ওরকমই ঢাক বাজাই চলছে, খেলুক বাচ্চাগুলো। এটা কি আপনাদের কোনো নিয়ম মানে সিস্টেম আছে বাজানো, যখন জোরে বাজাবেন তখন খেলবে জোরে লাগবে, কি করেন এটা কিভাবে হয়? এটা যখন বাইর করবে তখন স্লো লাঠির বাড়ি শুনতে লাগবে পাবলিককে, আর যখনই কিসে করবে তখনই তো স্পিড হবে। তাজিয়া কেন হয়? হ্যাঁ, তাজিয়াটা আগে পুরুষ করম থেকে আসে, এটা আসাম টাসাম সব দিকে আসছি আমি, ওখানে তো তলোয়ার দিয়ে খেলা হয়, এখানে আমাদের নাই। আস্তে আস্তে কি দল কি কমে যাচ্ছে মনে হয়? যুব সমাজ তো এগিয়ে আসছে, বাড়ছে
বাড়ছে, এখন আবার বাড়ছে, বাচ্চা কাচ্চারা আগাচ্ছে, এগিয়ে আসছে। হ্যাঁ, আমরা তখন শেষ, এরা এখন ট্রেনিং দিচ্ছে, এরা যদি রাখে কি করবো, আমরা কড়াক ঝাড়া তো মরে যাবো, আর দশ দুই বছর বাঁচবো আমি। আপনার নাম? আপনার নাম? আমার এসে নাম পাতকাটা বাজারের সন্টু এমডি, আর আসল নাম হচ্ছে রহিমদিন এমডি। নাম বলেন? সেলিম মোহাম্মদ। সেলিম মোহাম্মদ, বলেন আপনাদের দলটা কি থাকার দল? কি ব্যাপার? এটা সাগের পাড়া, পনের টেকনিক্যাল সাগের পাড়া। হ্যাঁ, কি করছেন আপনারা? কেন এই মহরমের দল উপলক্ষে খেলছি? কি করছেন? লাঠি খেলছি। এটা কেন করেন? এটাই মহরম উপলক্ষে খেলি। এই যে বললেন লাঠি খেলাটা হয় মূলত কি কারণে জানা আছে? এটা তো পূর্ণা খেলা, তো অনেকদিন থেকে পূর্বপুরুষ থেকে খেলে আসা বয়স্করগুলো ওইটাই নিয়ে আমরা চলতেছি আর কি। এটা কয়টা দল থাকে, কি ব্যাপার? এটা প্রত্যেক সমাজে আশা করি একটা করে দল আছে। আচ্ছা, আপনারা কতজন এরকম দলে থাকেন? আমরা দলে আছি 25 থেকে 30 জন হয়ে যাবে। এই খেলা কোথা থেকে আপনারা শিখছে? এরা এটা ওই যে ঝুঁকি নিয়ে, না বয়স্করগুলো আগে খেলতো ওদের কাছ থেকেই শিখা। ঝুঁকি হয় না একটা, যে কোনো মুহূর্তে দুর্ঘটনা হতে পারে? না, দুর্ঘটনা ছোট মোটো তো লাঠি দিয়ে বাড়ি টাড়ি খাইয়ে যায়, মাথাটা তো ফাটে, ছোট মোটো হয়ে থাকে। করতে করতে কি অভ্যাস? যারা হ্যাঁ, এটা অভ্যাস, এটা কিছু হয় না, মানে হয়ে থাকে, লাইগেই থাকে, এগুলা মাথাটা তো ছোট মোটো তো ফাটেই, তো ওগুলা সঙ্গে নিয়ে বেরোই। কয়েক বছর তো মনে হয়নি নাকি? না, লকডাউনের জন্য বন্ধ ছিল, তারপর থেকে আবার। राधा कृष्ण की धूमधाम से मनाई गई झूलन यात्रा। आधुनिकता के बीच आज भी जलपाईगुड़ी में राधा कृष्ण की झूलन यात्रा धूमधाम से मनाई जाती है। वृंदावन से जलपाईगुड़ी जगन्नाथ गौरिया मठ तक राधा कृष्ण की झूलन यात्रा पूरे उत्साह के साथ शुरू हुई। जलपाईगुड़ी जगन्नाथ गौरिया मठ के सेवक ब्रायो गोपाल दास के इस अवसर पर कहा कि परंपरा के अनुसार विभिन्न रीति रिवाजों से यह पर्व अगले शनिवार तक चलेगा। अब तक के लिए इतना ही, मुझे दीजिए इजाजत। तमाम खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए बने रहिए एसके लाइफ के साथ। धन्यवाद। समंदर में तैरने वाले कुओं और तालाबों में डुबकी नहीं लगाया करते हैं। बिजनेस का तंबू 3 बंबू पर खड़ा है, प्रोडक्ट्स, कंज्यूमर और एडवर्टाइजमेंट। अब सोचना आपको है, सिलीगुड़ी के कुएं में डुबकी लगानी है या उत्तर बंगाल और सिक्किम के समंदर में तैरना है। चिंता नहीं, चिंतन करो, एसके लाइव में ऐड करो।